Blueberry, ha ha ha, Blueberry. एक गांव था मधुपुर। वहाँ के लोग बहुत सीधे साधे थे, लेकिन थोड़े बेवकूफ भी। गांव में सब काम करते थे। कोई किसान था, कोई व्यापारी, तो कोई चरवाहा। गांव के पास एक जंगल था, जहाँ एक गरीब धोबी रहता था। उसका नाम था हरिया। हरिया के पास एक ही साथी था, उसका प्यारा गधा भोला। भोला बहुत मेहनती था, लेकिन थोड़ा नादान भी। जो बोलो मान लेता था। हरिया उससे रोज कपड़े धोने का सारा सामान ढोता था और शाम को बची रोटी उसे प्यार से खिला देता था। एक दिन दोपहर में जब हरिया और भोला जंगल से लौट रहे थे, तभी हरिया ने देखा रास्ते में एक शेर की खाल पड़ी है। शायद किसी शिकारी ने मारी हो। हरिया की आंखों में चमक आ गई। अरे, अगर मैं ये खाल भोला पर डाल दूं, तो गांव वाले सोचेंगे कि शेर आ गया, और फिर मेरा भोला डर के मारे कोई परेशान नहीं करेगा। हरिया ने वो खाल उठा ली और भोला पर डाल दी। अब भोला बिल्कुल शेर जैसा लग रहा था। हरिया ने हंसते हुए कहा, अब तू भोला नहीं, शेरू महाराज है। अगले दिन हरिया ने भोला से वही शेर की खाल पहनकर खेतों की तरफ छोड़ दिया। भोला आराम से टहलता रहा। गांव वाले दूर से देखते, अरे बाप रे, शेर आ गया। सब डरकर भाग गए और भोला मजे से खेतों में हरी घास खाने लग जाता है। हरिया दूर से हंसता रहता, वाह मेरा भोला, अब कोई तुझे भगाने नहीं आएगा। कुछ दिन तक यही चलता रहा। भोला जहां जाता सब लोग डर जाते। गांव में अफवाह फैल गई, जंगल में एक शेर आया है जो इंसानों को नहीं खाता, बस घास चरता है। लोग उसे घासखोर शेर कहने लगे। धीरे धीरे भोला को भी शौक चढ़ गया। उसे लगा, वाह, सब मुझसे डरते हैं, मैं राजा हूँ। अब वो इतराने लगा, अकड़ के चलता और कभी कभी खेत के बीच में खड़ा होकर अपनी पूंछ हिलाता, जैसे जंगल का बादशाह हो। लेकिन गधे की अक्ल गधे की ही रहती है। एक दिन शाम को उसने सोचा, कितने दिन से मैंने अपनी आवाज नहीं निकाली, जरा आज गा लूं। बस भोला ने मुंह खोला और पूरा गांव जुट उठा। लोगों ने सुना और तुरंत समझ गए, अरे ये शेर नहीं, गधा है। सब खेतों से डंडे लेकर दौड़े। भोला भागा तो सही, लेकिन खाल फंस गई और उतर गई। अब सबको असली गधा दिख गया। लोगों ने खूब पीटा उसे और हरिया को भी खूब डांटा। धोखेबाज, तूने गधे को शेर बना रखा था। हरिया ने हाथ जोड़कर कहा, माफ कर दो भैया, मैं तो मजाक कर रहा था। भोला लड़खड़ाता हुआ घर पहुंचा और जमीन पर गिर गया। हरिया ने उसे मरहम पट्टी की और बोला, भोला, तुझे बस चुप रहना था, पर तूने मुंह खोल दिया। भोला ने अपनी बड़ी बड़ी आंखों से देखा, जैसे समझ आ गया हो। हाँ मालिक, मुझे अपनी पहचान नहीं भुलानी चाहिए थी। उस दिन के बाद भोला फिर कभी शेर बनने की कोशिश नहीं करता था। वो शांत रहता, मेहनत करता और अपने असली रूप में खुश रहता।